हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? खैरियत? ठीक ठाक। अच्छा जी, हमारे पास आज एक बोल्ट एक्शन राइफ़ल आई हुई है जो CZ की मेड है। 308 के कैलिबर में है ये, और इसको CZ 600 ST2 राइफ़ल बोलते हैं। इसका स्टॉक वगैरह आप चेक कर सकते हैं। ये एक टैक्टिकल राइफ़ल है जो कि लॉन्ग रेंज शूटिंग के लिए होती है, क्योंकि 308 कैलिबर है। ये आप बट इसका चेक कर सकते हैं। चीक एडजस्टमेंट भी इसके बट में आई हुई है। वॉलनट का बट होता है और ये एडजस्टमेंट आप चेक कर सकते हैं। इसकी चिक यानी कि आप का फेस जो होता है आप इस पे एडजस्ट कर सकते हैं स्कोप के लिए। इस पे स्कोप भी लग सकता है और बोल्ट एक्शन राइफ़ल होती है। आप इसके वॉलनट का टेक्सचर चेक कर सकते हैं। एक खूबसूरत फिनिशिंग में ये आई हुई है। कस्टम मेड राइफ़ल होती है ये। आप इसके स्कोप्स के माउंट के लिए जो जगह इस पे होती है वो आप इसके चेक कर सकते हैं। यानी कि हर किस्म का स्कोप आप इस पे लगा सकते हैं, स्पोर्टिंग के लिए भी और हंटिंग के लिए भी। यह भी आप इसकी मैगज़ीन कैपेसिटी आपको दिखाते हैं। 5+1 इसकी मैगज़ीन कैपेसिटी है, यानी कि एक इसके चैम्बर में होता है, 5 इसकी मैगज़ीन्स में आती है। और ये तकरीबन आपको 800 मीटर से लेके 1000 मीटर तक बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेसी देती है। बैरल लेंथ इसकी 24 इंच इसकी बैरल लेंथ होती है। वज़न जो है इसका 10 LB वज़न है। वज़न थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि स्पोर्टिंग भी इसको बोलते हैं। स्पोर्टिंग इससे कर सकते हैं और हंटिंग भी है। इसकी बैरल पे आप सप्रेसर कंपेंसेटर सप्रेसर भी लगा सकते हैं और फ्लैश हाइडर वगैरह भी आप इस पे लगा सकते हैं, इसकी रिकॉइल और इसकी आवाज़ को मैनेज करने के लिए। इस पे आप बाईपोड्स भी लगा सकते हैं जिससे इसकी एक्यूरेसी में और भी ज़्यादा फिर मदद मिलती है। और आप इसके वुड की फिनिशिंग चेक कर सकते हैं। वॉलनट का इसका स्टॉक होता है। इसके वुड को लेमिनेटेड वुड जो है वो बोलते हैं। इसके स्टॉक जिस चीज़ से यानी कि इसका फर्नीचर जो बनाया गया है। और फिनिशिंग इसकी मैट ब्लू स्टील की फिनिशिंग इसकी होती है। ट्रिगर पुल जो है उसका 3 LB इसका ट्रिगर पुल है जो कि, और ये आप इसका बोल्ट चेक कर सकते हैं। और ये है बिल्कुल ब्रांड न्यू बोल्ट। इस जगह से फिर उतारा जाता है और डाला भी इसी जगह से, यानी कि ये बटन आप जब नीचे पुश करते हैं तो बोल्ट इसका निकल आता है और इसमें फिर डाला भी जाता है। ट्रिगर पुल 3 LB इसका ट्रिगर पुल है जो कि बहुत कम ट्रिगर पुल है। इससे एक्यूरेसी बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव होती है इसके ट्रिगर पुल से। अभी अगर ओवरऑल राइफ़ल की बात करें तो बहुत ही बैलेंस राइफ़ल है ये, और फिनिशिंग के लिहाज से भी एक खूबसूरत राइफ़ल है। कीमत भी इसकी 850 के इसको बोलते हैं, या 8.5 लाख भी आप बोल सकते हैं, जो कि एक इस तरह किस्म की कस्टमाइज़ और ख़ूबसूरत राइफ़ल के लिए बहुत मुनासिब है। ये इसके स्लिंग की जगह हो गई, यानी कि आप इसमें स्लिंग भी फिर इस जगह पे डाल सकते हैं। और CZ चेकोस्लोवाकिया या चेक रिपब्लिक बहुत ही अच्छी क्वालिटी की गन्स बनाते हैं, पिस्टल और राइफ़लें। और ये आप इसकी सेफ्टी चेक कर सकते हैं। ये जब ऊपर हो जाए तो ये सेफ्टी ऑन हो जाती है, और जब आप इसको नीचे करते हैं तो फिर ये सेफ्टी इसकी ऑफ हो जाती है। और इसकी ग्रिप मुझे बहुत ही ज़बरदस्त लगी और बहुत ही फ़ाइन राइफ़ल है।